Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight. स्कूटी को स्टार्ट करने में मेरे को 1.5 घंटा लग गया, बताओ यार। इसलिए कहते हैं कि जब भी लंबे समय के लिए गाड़ी खड़ी करनी हो बीच में स्टार्ट करते रहना चाहिए। अभी इसकी बहुत हालत ख़राब लग रही है, हवा नहीं है, पेट्रोल नहीं है, और सब चेक कराना पड़ेगा मेरे को। ऐसा लग रहा है कि अभी पंचर पड़ी है। पंचर वाला सीन नहीं है, मगर हाँ हवा काफ़ी कम है। देखिए हवा वाला होगा या नहीं होगा, पता नहीं फिलहाल। हाँ मैंने सोचा था 4 बजे जाके शूट करूँगा, शूट करते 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 स्कूटी स्टार्ट करते करते 1.5 घंटा लग गया मेरे को, हद है। अभी बाइक स्टार्ट करने में मेरे को पता नहीं कितना टाइम लगेगा, सुबह ही रुक जाए मेरे को लग रहा है। तो अगली वीडियो कब शूट करेंगे भैया? Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you. अरे भैया ये रोड मैं तो भूल ही गया था, ऐसे रोड है यहाँ पे। इतनी भीड़ क्यों यहाँ पे? सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ती हुई। अच्छा संडे इस्कॉन टेम्पल भी आते हैं लोग। अच्छा ये अंकल पहले आगे चले गए थे जेब्रा क्रॉसिंग से, पता क्या देख के वापस आ गए हैं। किस चीज़ का डर खा गया इनको? ये वाले अंकल, ये वाले, हाँ। मगर फिर भी जेब्रा क्रॉसिंग में खड़े हुए हैं। पिछाने का फायदा का मतलब हो रहा है जब आप ऊपर चढ़ाएंगे भीड़ ज़्यादा जल्दी है भैया। रोड खाली समझ थोड़ी तुम ट्रैफिक रूल तोड़ोगे। थोड़े अपना मुड़ती आ रही हवा कम करा रही। Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. कुछ भी नहीं था इसके अंदर, ना हवा थी इसके अंदर ना पेट्रोल था। दिक्कत है बहुत है इसके अंदर। हवा चलती है तो घट की आवाज आती है, फिर क्यों नहीं बढ़ेगी? अगर किसी को पता है कि सुजुकी के पार्ट्स का मिलते हैं जो एक्सटर्नल बॉडी है तो कमेंट कर देना, मेरे को चाहिए, क्योंकि इसकी बॉडी काफ़ी ख़राब हो चुकी है तो चेंज करनी है मेरे को। क्योंकि शोरूम में पता क्या, शोरूम वाले बोल रहे हैं नहीं है हमारे पास, वर्कशॉप वाले बना के रहे। मैंने वहाँ मार्केट में बता कि मार्केट में क्या है स्पेशल ऑर्डर देके मंगाना पड़ेगा। मैंने वहाँ बोल दे तो वो भी ला दे, 2 महीने हो गए। Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the sky. Dripping lights paint the skies. Only you can make me move. You can make me. उतारो इसको, कवर उतारा जाए इसका, अनबॉक्सिंग करी जाए। तो आज मैं अनबॉक्सिंग करूँगा अपने थंडरबर्ड 350 की। अनकवरिंग मैं अनबॉक्सिंग करूँगा, ठीक है। वो भी लॉकडाउन के बाद।
हम बहस नहीं करेंगे। हम बैठ के चैनल मेरी चलेगी। ये हेक्टर का MG हेक्टर का कवर है, काफ़ी महंगा कवर है। ट्रैक्टर है क्या सही में? हाँ हेक्टर भी लगा होता ना। नहीं नहीं, हाँ हाँ ट्रैक्टर का है क्या? मेरा 500 का, ये 2,500 का, ऐसे 5,000 महंगा। मेरे को तो फिलहाल अभी डर लग रहा है काफ़ी, स्टार्ट नहीं होगी तो। स्कूटी को 1.5 घंटा लगा स्टार्ट करने में। देखो भैया बड़ी बात नहीं है, क्योंकि आपने पहले भी इसको इतना टाइम तक खड़ा रखा है। मैंने मैक्सिमम 1 महीने तक रखा है, मैंने मैक्सिमम 1 महीने तक रखा है। तो कितना टाइम हो गया? प्लस 14 डेज, प्लस ओनली प्लस 40 डेज ओनली। देखते क्या होता है। आपको क्या लगता है कितनी देर में स्टार्ट होने वाली है? स्टार्ट हो जाएगी, बस ये चलेगी नहीं। मकड़ी ने अपना घर बना लिया होगा। ये होता है बाइक के साथ जब ऐसा कवर होने से अच्छा है तो हटाइए दो भी, एक घंटा इतना हो गया है। बिना कवर के ज़्यादा साफ रहती है, बिना कवर के ज़्यादा साफ रहती है। नहीं, थोड़े बहुत तो मट्टी बची है, ऐसे तो नहीं है। वैसे भी कवर दूसरे लेना ही पड़ेगा मेरे को अल्टीमेटली। वही वाला लो जो मैं बता रहा हूँ। कौन सा वाला? वही ऐसे उठता पूरा। इंडिया में आ गया वो? अरे क्या इंडिया का ही होगा वो, इंडिया का ही देखा था मैंने। पहले इसके लिए कपड़ा लेके आते हैं गंदा। मैं कहूँ जब खटशम गया था लास्ट में, उसके बाद मैंने सीधा खड़ी की थी इसे। उसके बाद इसके बाद आया देखा भी नहीं मैंने क्या कंडीशन है इसकी। एक तरफ मुड़ के भी नहीं देखा इसको। हाँ सिकंदर को हो गया, वरना जब लंबा जाएंगे तब देखेंगे। मतलब दुनिया मतलब की, सही बोला किसी ने। वो लिखवाते ना मुझे गाड़ी के पीछे, दुनिया मतलब की। और क्या, थोड़ी सफाई कर लेते हैं। हाँ साफ तो कर ही लो। अब कर ही रहे प्रॉपर, तो सफाई कर लेते थोड़ी सी। ये क्या है भाई? टिकटॉक खोल के देखा, सारे बंदे कैरी मिनाटी के ऊपर ही मार रहे हैं। मतलब भाई कैरी भाई इतनी गंदी बेइज्जती क्यों मार दी है वो, कैरी भाई ने तो भाई ये कर दिया, कैरी भाई ने वो कर दिया। उसने ज़्यादा कुछ किया भी नहीं है। उसने कैरी ने अपना 30% भी नहीं बनाया वो वीडियो के अंदर दिया। जितनी गाली देता है ना उतनी दी भी नहीं उसने। अगर दे देता ना, ये टिकटॉक बैन आता है, टिकटॉक बैन आता है इंडिया में। अब थोड़ा उस लेवल पे आ गया ना कि यहाँ पर कुछ चीज़ें बोल नहीं सकता हूँ। Can make me move, can make me move, can make me वालेगा तो 1 मिनट हवा भी चेक करानी इसकी। चलो एक राउंड तो इसका भी हो जाएगा। फिर चला के देखो, स्टार्ट तो कर लें, चला के क्या करना है, क्या कह रहे हो? हवा भराने के चक्कर में इसकी राउंड भी हो जाएगा ना। हाँ ये रहा हवा यहीं बढ़ता सामने। पेट्रोल भी भराना। अच्छा ये गैस वाला है। देखो भगवान का नाम लो, स्टार्ट करो। भाई स्टार्ट कर। स्टार्ट किक नहीं मारूंगा मैं इसके। किक से होगी स्टार्ट, सेल्फ तो लेने से रही है। चलो दिखाओ जान का कहते खाया पिया करो, थोड़ा जिम चले जाओ। ये चलेगी कितने दिन से कहाँ की चलेगी? ये अच्छी है, वो बेकार है। वो बेकार है। काम बेटा यही करती हुई है, कुछ ज़्यादा काम। ये तो फिर भी स्टार्ट तो नीचे, ये तो सिर्फ राइड पे जाती है खाली, ये सारे काम करवाती है आपके ऑफिस। अगर वो बीच राइड बंद होगी ना तो इधर करेगा ना उधर का रहेगा। इसको तो धक्का मार सकता अब है। आप इतनी दूर लेके जाओगे तो थोड़ा बहुत तो कभी भी फेल हो सकती है भाई, गुर्दे फेल हो सकते हैं कभी भी। चलो ये तो शुक्र है कि 3 टके की स्टार्ट हो गई। चलो अच्छी बात है इसकी। ये आपने लगवाया है? बहुत ही राहत मिली है। जल्दी स्टार्ट हो गया, वरना मेरे को लगा 2 घंटे लगेंगे इसको आराम से धक्का मुक्की करते करते। नहीं भगवान, इसलिए कहते हैं कि जितनी भी गाड़ी है, बाइक है, स्कूटी है, एक बार स्टार्ट करके देख लेना चाहिए। स्कूटी की तरह नहीं 1.5 घंटे मेरे को लगे स्टार्ट करने में। जब जरूरत है तो 2 मिनट में स्टार्ट हो जाए, जब जरूरत ना हो पड़ी हुई है। मैं मतलब जब जरूरत हो तो स्टार्ट ही नहीं होती, जब जरूरत ना हो तो 2 मिनट में स्टार्ट और खड़ी जाती है 2 स्टार्ट होकर। ये जरूरत नहीं है तभी स्टार्ट होगी। चलो ये देखो बढ़िया भाई, रॉयल एनफील्ड है। स्टार्ट क्यों नहीं होगी? तो स्टार्ट करेगा नहीं मैंने कहीं आना अंदर से खोला। MG हेक्टर लिया, MG हेक्टर। अभी गंदी पड़ी है वो।
तो मेरी बड़ी साफ है, मेरी बड़ी तेज तुम्हारी हीरे की तरह। ये बहुत चमक रही है उससे। देखोगे ना उसमें मिट्टी ऐसे चिपकी हुई है गंदी वाली। अच्छे से पैसे काटना है। काट ले तू पैसे काट ही ले, तू काट ही ले पैसे। तो मैं कह रहा हूँ कोई गेम होती है ताश के अंदर, इसके अंदर टेबल बजाते हैं ऐसे, मतलब टेबल कुछ नहीं मिलता था, टेबल बजाते थे अंदर किसके अंदर? ताश में। पता नहीं। मैंने कहा हमें ये लोग ताश खेलते हैं। Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. So alive, make it last forever. Stop in time. हमसे तो ना हो पाएगा। तो बाइक स्टार्ट करके ही नहीं रखनी, बल्कि थोड़ी सी चला भी रहा हूँ मैं, ताकि आगे अगर मेरे को कहीं ले जानी है तो दिक्कत ना हो इससे स्टार्ट करने में। अगर आई लव दिस। सेक्टर 9 8 7 10 6 जिसने भी कहा है कि बाइक स्टार्ट करके रहनी चाहिए, जो अगर लंबा खड़ा करना है उनने भी सही कहा है, क्योंकि स्कूटी का हाल मैंने देख लिया है और मेरी किस्म मेरे को लग रहा है कि जेठालाल की तरह है। एक मुसीबत जाती नहीं है कि दूसरी में से मुसीबत आ जाती है।